गांव में मूसलाधार बारिश। रेशमा सोच रही थी, इतनी बारिश में छत से पानी टिपक रहा था। वो काफी परेशान हो गई कि इतनी बारिश में अब हमारा क्या बनेगा, कहीं आज कोई आफत तो नहीं आने वाली। दादी बोलती है, भगवान जी इतनी ज्यादा बारिश है, कहीं इतनी बारिश में हमारी झोपड़ी ना गिर जाए। अगर हमारा घर गिर गया तो इतनी ज्यादा बारिश में हम सब लोग किधर जाएंगे। तो रेशमा आगे से बोलती है, दादी अब घर हिल रहा है, मुझे डर लग रहा है कि कहीं घर नीचे ना गिर जाए। अगर घर नीचे गिर गया तो इतनी ज्यादा बारिश में हम लोग इतनी रात को किधर जाएंगे। उसकी दादी बोलती है कि पड़ोस में हमारे एक सेठ जी रहते हैं, मुझे उम्मीद है कि वो हमारी हेल्प जरूर करे। रेशमा सेठ जी के घर आती है और उसे बोलती है कि सेठ जी हमारी कोई हेल्प कर दो, हमारा सारा घर बारिश में डूब गया है, आप कोई हेल्प कर दो। सेठ जी आगे से बोलते हैं कि बारिश में सबका यही हाल है, इसलिए तुम खुद अपने घर जाकर अपना घर बचाओ, मैं इसमें तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, मैं खुद बड़ी मुश्किल से बारिश से बचा हुआ। रेशमा बारिश में भीगते हुए वापस अपने गांव लौट आई और सोचने लगी, अब हमारा क्या बनेगा। इतनी ज्यादा तेज बारिश है, इस बारिश में हमारी कौन मदद करेगा, अब क्या होगा हमारा। वो काफी परेशान थी कि उधर से उसकी छोटी बहन आती। सीमा रेशमा को आगे से कहती है कि कोई नहीं, अगर सेठ जी ने हमारी मदद नहीं की तो क्या हुआ, हम खुद कुछ ना कुछ कर लेते हैं, तुम टेंशन ना। तो सीमा काफी परेशान होकर रोने लगती है। तो उसकी दादी बोलती है, बेटा टेंशन ना लो, अगर बारिश वाली आफत आई है तो हम कुछ ना कुछ जरूर कर लेंगे। और उसकी दूसरी बहन छत पर चढ़कर छत को ठीक करने लगी और कहती, दादी माँ कहती, अब टेंशन ना लो, हम थोड़ी देर में कुछ ना कुछ अपने गुजारे के लिए कर लेंगे और फिर हम रहने लगेंगे। ये बोलती है, बेटा बारिश से घर गिर जाएगा लेकिन हमारा खानदान नहीं गिरेगा, तुम टेंशन ना लो। वो तीनों मिलकर खुद ही काम करने लगी और सोचने लगी कि अब हमें खुद ही कुछ ना कुछ करना है, अगर हम खुद कुछ ना करेंगे तो किसी ने अब हमारा साथ नहीं देना, इसलिए हमें खुद ही कुछ ना कुछ कर लेना चाहिए। तो उधर से एक लड़का भागकर आता है और कहता है कि मुझे चाचू ने आप लोगों की मदद के लिए भेजा है, आप टेंशन ना ले, मैं आपकी छत ठीक कर देता हूँ और बारिश भी अब काफी ज्यादा थम चुकी है, वो भी शायद कुछ वक्त तक बंद हो जाए। माँ की आंख भर आई, फिर उन तीनों ने मिलकर घर का काम किया और फिर अपने घर को बचा लिया। जब वो तरपाल बांध रहे थे तो बारिश हल्की हो गई। बारिश रुक गई और सूरज निकल गया तो सारा गांव उन तीनों की तरफ देख रहा था कि इन्होंने कितनी मेहनत से अपना घर बचाया है। रेशमा बोलती है, माँ मुझे आज समझ आया कि बारिश की मार से लकड़ी टूट सकती है पर साथ नहीं। जिस तरह हम तीनों ने मिलकर आज अपना घर बचाया है वो हम ही जानते हैं। तो सीमा आगे से बोलती है, नहीं बहन, जो मुश्किल में साथ ना दे वो रिश्ता ही नहीं, मुश्किल में चाहिए हमें एक दूसरे के साथ होना चाहिए, मुश्किल किसी पे भी आ सकती। उनकी दादी उन्हें आगे से कहती है, बेटा गरीब घर में गरीब दिल नहीं रखना, हमेशा अपने दिल को अमीर रखना है और जिसको मदद की जरूरत हो उसकी मदद करनी चाहिए, जो किसी की मदद करता है उसकी मदद खुद हो जाती।